गाइस, हाउ आर यू। तो मैं हूँ रवि मल्होत्रा एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आपसे जो डिस्कस करने जा रहा हूँ वो सर्विस रिलेटेड है, क्योंकि फर्स्ट सर्विस मेरी गाड़ी की हो चुकी थी। उसमें दो इश्यूज थे। एक, मेरी ब्रेक्स में से आवाज़ आ रही थी, और दूसरी, मेरे जो आगे वाले जो जो एक्सल है, फ्रंट एक्सल्स हैं, वहाँ से कोई आवाज़ आती है, जो अचानक करके आवाज़ आती है। तो ऐसा लगता है जैसे कोई चेन वेन या कोई चीज़ इसमें वहाँ पे अटक रही हो, जब भी हम लेफ़्ट या राइट को गाड़ी को काटते हैं। तो फर्स्ट सर्विस में मैंने उनको बता दिया था कि ये चीज़ को सॉल्व करना है। उन्होंने क्या किया, मतलब उन्होंने नॉर्मल जो सर्विस करते हैं वो करके दे दी। उनसे पहले उन्होंने एक टेस्ट ड्राइव ली। टेस्ट ड्राइव में उसमें आवाज़ उनको नहीं आई, क्योंकि सीधे से चलाने में गाड़ी में कोई आवाज़ नहीं आती है। मैं उनको बोलता था कि बाहर निकल के देखो आवाज़ है, वो कहते नहीं नहीं, वो कार इज़ परफेक्ट। उसके बाद क्या हुआ कि मेरे पास कॉल आती है रिव्यू के लिए कि आपकी गाड़ी कैसी चल रही है, कि आपकी फर्स्ट सर्विस हो चुकी है डीलरशिप से, यानी। तो उसके बाद मैंने उनको बताया कि भाई मेरी गाड़ी में तो अभी भी आवाज़ वो आ रही है, अचानक की आवाज़ कहीं गई नहीं है। और वो कुछ ज़्यादा ही लग रही है, ज़्यादा प्रोमिनेंट है अब। तो वहाँ से भागे भागे लोग आए, उन्होंने आके घर पे मेरी गाड़ी चेक करी, और मुझे बहुत अच्छा लगा उनका ये वाला जेस्चर कि वो लोग घर पे आए और उन्होंने स्पेशली गाड़ी चेक करी। और उसके बाद उन्होंने मुझे इनवाइट किया कि आप कार लेके आए। मैं कार लेके वापस वहाँ पे गया। वहाँ पे उन्होंने गाड़ी के आगे से और पीछे से टायर वगैरह सारे खोल दिए, उसके ब्रेक पैड्स वगैरह निकाल दिए। उसके बाद नीचे उन्होंने खोल के जो भी जहाँ जहाँ भी जो भी नट्स थे वो निकाल के दोबारा से टाइट कर दिया। उसके बाद जब शाम को हमने गाड़ी चला के देखा, तो गाड़ी में फिर से वही सेम इशू, चनक की आवाज़ जो थी वो आ रही थी, और वो ब्रेक्स में भी आवाज़ वैसे ही आ रही थी। तो उसके बाद उन्होंने कहा कि आप गाड़ी को आपको एक दिन के लिए छोड़ना पड़ सकता है। तो फिर मैंने कहा नहीं, आप वो कह रहे थे कि ये जो सेम, क्योंकि नया प्रोडक्ट है, तो नए प्रोडक्ट में क्या होता है कि उनको जो प्लांट है, यानी कि जो जैसे कि महिंद्रा के जहाँ से ये रिलीज़ हुई है कार, वहाँ पे उनको बात करनी पड़ेगी, और वहाँ को उनको ये ला इशू रेज करना पड़ेगा कि भाई इस इशू में, इस इसलिए जो इशू है ये और गाड़ियों में तो नहीं है, और उसका सोल्यूशन क्या है। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये काम कर लिया, उन्होंने उनको बता दिया। तो वहाँ से उनके पास सोल्यूशन ये है कि मैं अकेला नहीं हूँ, देयर आर अदर कार्स एज वेल, देयर आर अदर स्कॉर्पियंस जिनके अंदर ये सेम इशू है, वो चनक की आवाज़ आ रही है। तो अभी उसके ऊपर महिंद्रा वर्कआउट कर रहा है। तो वो जैसे भी होगा, वो जो हमारे सर्विस हेड हैं उनके पास इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, और उसके बाद वो मुझे उस कार को दोबारा से रिकॉल करके उस वाले इशू को सॉर्ट आउट कर देंगे। तो अभी तक की ये स्टोरी है। तो ये जो रिकॉर्डेड वीडियो है, ये आप देख सकते हैं इसमें क्या क्या हुआ। सारी टाइमलाइंस वैसे के वैसे मैंने लगा के आपके सामने। एंड प्लीज़ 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 डोंट फॉरगेट टू लाइक माय वीडियो, क्योंकि अगर आप लाइक करेंगे और आप सब्सक्राइब करेंगे, तभी आपका ये भाई जो नया नया अभी यूट्यूब पे आया है वो आगे बढ़ सकेगा, और नए नए चीज़ें आपके सामने ला सकेगा। अभी मुझे मेरा प्लान है कहीं बाहर घूमने जाने का, और साथ में वीलॉगिंग भी हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो मुझे आपकी सपोर्ट चाहिए। इफ़ यू विल बी देयर विद मी, मुझे और किसी की ज़रूरत नहीं है। एक ऑलमाइटी श्री राम और एक आप दो के साथ मेरे ऊपर आशीर्वाद रहा, तो मैं ज़रूर आगे जाऊंगा। सुनी आवाज अटक, जैसे कोई तार सी अटकती हो ना, ऐसी आवाज आई। डर लगाया, अब तब आई है। देखो फिर आई। देखो फिर आई। देखो कंटिन्यूसली आ रही है अब। आपकी टर्निंग पे ही है। आ,
इधर से है पक्का, इधर से ही आई है अभी भी। इधर से भी है या तो फिर उधर से भी है, दोनों तरफ से है, क्योंकि इधर से बहुत ज्यादा आई है अभी। हम्म। इधर को आई एक बार आई थी, थोड़ी सी आगे ये मैं तुम्हें वही बता रहा हूँ। इसको अगर तुम स्लोप पे लोगे ना ऐसे टिल्ट में लेके जब करोगे ना जब आएगी। हम मतलब आती है ऐसे कटिंग पे वैसे नॉर्थ उसके वो सीधी नहीं आ रही ना सर, ये तब भी नहीं आ रही थी जब हम घर गए थे। अंदर कैसी आती है भाई? अंदर नहीं आ रही, अंदर नहीं पता चलता। बाहर तक। जब हम घर गए थे जब तो काफी बार आ रहे थे हम। प्लास्टिक मिक्स फाइबर है। फ्रंट राइट से हाँ, एक मिनट उधर